और भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि भाई एसपी का लॉन्ग टर्म रिव्यू कैसा है। मतलब मेजर प्रॉब्लम आ गई है भाई, इसके अंदर भी पल्सर में भी यही प्रॉब्लम थी और इसके अंदर भी अब यही आ गई है। मतलब ये चल चुकी है 40-50 हज़ार किलोमीटर, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ बैक साइड में है ना, आप जैसा कि देखोगे यहाँ पे इसमें भी इंजन कवर आता है सेम टू सेम पल्सर और बाकी गाड़ियों की तरह, ठीक है। तो उसके अंदर क्या है भाई, जैसे जैसे चलती है ना, अब इसकी पता नहीं चेन में से कैसी सी आवाज़ आ रही है, या तो इसकी चेन में से आवाज़ आ रही है भाई इधर की साइड से ना, यहाँ से, या फिर कोई और रीज़न है यहाँ पे, या फिर इसका चेन लूप टूट गया, या फिर कोई और चीज़ है जो अड़ रही है चेन के, ठीक है। इसकी मैंने वो भी करा ली थी, लेकिन अभी तक मैंने इसकी सर्विस नहीं कराई है। मैं सर्विस सेंटर पे पूछूंगा। लेकिन ये एक मेजर प्रॉब्लम लगी मेरे को, क्योंकि भाई चलते टाइम खट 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 ऐसी आवाज़ आती है। तो मेरे को ऐसा लगा कि इस पे वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं इसलिए आप लोगों को अवेयर कर रहा हूँ कि भाई ज़्यादा है ना, इसको खड्डे वगैरह के अंदर गाड़ियों को मत कुदाया करो, क्योंकि भाई इसके कारण जो है ना, क्योंकि वो चेन भाई लूज़ भी नहीं है, चेन लूज़ की आवाज़ अलग ही आ जाती है, ठीक है। इसमें पता नहीं क्या चीज़ है, या तो कोई लूप, मतलब चेन जुड़ी हुई रहती है ना कड़ियों से, तो कोई कड़ी लूज़ हो गई, ऐसा कुछ हुआ है, ठीक है। अब वो ना तो टूट रही है ना वो लूज़ है, ठीक है। तो अब उसका मैं आप लोगों को इसको जब सॉल्यूशन कर दूंगा ना इसका, तब आप लोगों को बताऊंगा कि भाई कैसा क्या सीन है, ठीक है। तब तक ले आप लोग स्टे ट्यून्ड रहना। और बाकी भाई ऑल थ्रो बहुत ही बढ़िया गाड़ी है बस, ठीक है भाई। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।